दोस्तों 70,000 करोड़, जी हाँ बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं, 70,000 करोड़ रुपए का हिसाब बिहार सरकार के पास ही नहीं है। और ये मैं हवा में नहीं कह रहा, ये खुद कैग की रिपोर्ट कह रही है। कैग ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि पिछले 8 साल में बिहार सरकार को जितना पैसा अलग अलग स्कीम और प्रोजेक्ट्स के लिए मिला, उसका यूज का सबूत यानी यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट ही जमा नहीं हुआ। ये वही खबर है जो शायद आपको टीवी न्यूज चैनलों पर कभी दिखाई ही नहीं देगी। लगभग 50,000 सर्टिफिकेट मिसिंग है, जिसमें टोटल अमाउंट 70,000 करोड़ रुपए। सरकार को जो पैसा किसी काम के लिए मिलता है उसका प्रूफ देना होता है कि हाँ पैसा वहीं खर्च हुआ। ये प्रूफ 18 महीने के अंदर देना जरूरी होता है, लेकिन यहाँ तो 8 साल